एक छोटे गांव में ब्रूनो नाम का शरारती कुत्ता था। उसने देखा कि एक तोता फल चुरा रहा था। ब्रूनो ने उसे पकड़ने की कोशिश की, लेकिन रास्ते में मुर्गियों पर लुढ़क गया, कीचड़ में फिसला और फूलों के गमले गिरा दिए। तोता हंसते हुए बोला, तुम मुझे कभी नहीं पकड़ पाओगे। ब्रूनो रुका, एक पाए की खुशबू सूंघी और पीछा भूल गया। अचानक तोता उसके सिर पर बैठ गया और बोला, पकड़ा। ब्रूनो भौंका, घूमा और सीधा कीचड़ में गिर पड़ा। गांव वाले हंस पड़े। दोनों अब दोस्त बन गए और अगली मस्ती की